हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल स्टडी एंड सक्सेस। आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रेलवे एनटीपीसी का लास्ट स्टेज आ गया है जिसमें 12 अगस्त को टाइपिंग स्किल टेस्ट होना है। एग्ज़ाम से पहले आप ये ज़रूर जान लें कि कैसे आरआरबी वाले ग्रॉस स्पीड और नेट स्पीड का कैलकुलेशन करते हैं। ये वीडियो में आपको टाइपिंग की स्पीड निकालने के लिए बताएंगे। यदि आप पूरी तरीके से समझ लेते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर अधिक से अधिक करें। चलिए आज का इम्पोर्टेंट वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, एनटीपीसी ग्रॉस या नेट स्पीड हम कैसे पता करेंगे। तो इंग्लिश में हमारा क्या है, 30 वर्ड पर मिनट, मतलब 1 मिनट में 30 वर्ड होना चाहिए। और हिंदी में यदि आप टाइपिंग दे रहे हैं तो 25 वर्ड पर मिनट होगा। मतलब 1 मिनट में 25 वर्ड आपको हिंदी में करना है और 1 मिनट में 30 वर्ड आपको इंग्लिश में करना है। तो ये 30 वर्ड और 25 वर्ड, यदि 30 वर्ड पर मिनट आप कर लेते हैं इंग्लिश में तो आप क्वालिफाई समझे जाएंगे। और यदि 25 वर्ड पर मिनट हिंदी में कर लेते हैं तो आप क्वालिफाई कर लेते हैं। लेकिन ये 30 वर्ड पर मिनट कैसे निकालेंगे और 25 वर्ड पर मिनट कैसे निकालें, इसी के बारे में हम आज समझते हैं। ठीक है, कि टाइपिंग की स्पीड हम कैसे निकाल सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हमको समझना है स्ट्रोक को। ये स्ट्रोक क्या होता है। तो स्ट्रोक को समझने के लिए, जैसे हम कीबोर्ड में ए प्रेस करते हैं तो ए प्रेस करने से एक स्ट्रोक इसको समझेंगे। ठीक है, बी अगर दबाते हैं, प्रेस करते हैं तो बी का मतलब एक स्ट्रोक हुआ। कॉमा अगर प्रेस करते हैं तो एक स्ट्रोक। फुल स्टॉप अगर प्रेस करते हैं तो एक स्ट्रोक होगा। व्हाट अगर करते हैं तो एक स्ट्रोक होगा। मतलब स्ट्रोक का मतलब कोई भी लेटर को आप प्रेस करेंगे तो वो एक स्ट्रोक समझा जाएगा। जैसे एक वर्ड है राम, ठीक है, तो राम में कितना स्ट्रोक होगा, 1 2 3, मतलब 3 बार प्रेस करना होगा। एक बार आर, उसके बाद ए, उसके बाद एम, यानी 3 स्ट्रोक राम होगा। लेकिन आरआरबी की भाषा में ये एक वर्ड नहीं है। ठीक है, आरआरबी की भाषा में, मतलब आरआरबी जो टाइपिंग टेस्ट लेंगे उसमें 5 स्ट्रोक को वो एक वर्ड मानते हैं। ठीक है, अब ये 5 स्ट्रोक क्या है जो समझते हैं। जैसे एक एग्जांपल देखिए, राम इट्स ए मैंगो। ठीक है, राम इट्स ए मैंगो हमको टाइप करना है तो यहाँ पर देखिए, राम एक स्ट्रोक हो गया, ए 2 स्ट्रोक हो गया, एम 3 स्ट्रोक हो गया। और यहाँ पर स्पेस के लिए भी एक बार प्रेस करना पड़ता है कीबोर्ड को, तो ये 4 स्ट्रोक हो गया। स्पेस या कॉमा कुछ भी प्रेस करेंगे तो हमको एक स्ट्रोक होगा। और ई तक जाने में ई के लिए 5 स्ट्रोक हो गया, यानी आर से लेकर के ई तक हम प्रेस करेंगे तो हमारा 5 स्ट्रोक होगा। और ये 5 स्ट्रोक बराबर ही रेलवे एक वर्ड मानती है। ठीक है, आगे भी इसी तरीके से होगा। आगे देखिए, जैसे एक स्ट्रोक, 2 स्ट्रोक, 3 स्ट्रोक, यहाँ पर 4 स्ट्रोक, यहाँ पर 5 स्ट्रोक, यानी फिर ए से ए तक आएंगे तो हमारा फिर से एक वर्ड हो जाएगा। यानी 5 स्ट्रोक बराबर क्या होगा, एक वर्ड हमारा हो जाएगा। ठीक है, 5 स्ट्रोक बराबर क्या होगा, एक वर्ड हो जाएगा। तो यहाँ तक हमको समझने में कोई परेशानी नहीं है। अब देखिए कि अब जो आपको पैसेज दिया हुआ है, ठीक है, जो पैसेज आपको टाइप करने के लिए दिया हुआ रहता है, उसमें यदि आप 10 मिनट से पहले आप पैसेज को टाइप कर देते हैं, मान लीजिए कि छोटा पैसेज है, आप 10 मिनट से पहले पैसेज को टाइप करते हैं तो दोबारा भी आप पैसेज को टाइप कर सकते हैं जहां तक आप संभव है। ठीक है, तो ये हम इतना बात को समझ लेते हैं। उसके बाद अब देखिए कि ग्रॉस स्पीड क्या है और नेट स्पीड क्या है। अब कोई स्टूडेंट जो है, मान लिया जाए 1650 की स्ट्रोक 10 मिनट में टाइप किया है। ठीक है, यानी 10 मिनट में 1650 की स्ट्रोक टाइप किया है तो उसका जो है 1 मिनट में कितना वर्ड टाइप किया जो देखिए। तो इसे वर्ड में निकालने के लिए क्या करते हैं, 1650 को 5 से डिवाइड करेंगे, क्योंकि 5 स्ट्रोक बराबर एक वर्ड हो गया। तो 5 से इसको काट दीजिए, तब 5 तिया 15, 1 5, तब 5 तिया 15, यानी 330। तो 10 मिनट में 330 वर्ड टाइप किया तो 1 मिनट में कितना हो जाएगा, 1 मिनट में हो जाएगा 33 वर्ड पर मिनट।
33 वर्ड पर मिनट, और हमको क्वालिफाई होने के लिए चाहिए 30। तो क्या हम क्वालिफाई हैं? तो इसका मतलब जो डिसीजन होगा वो आपका मिस्टेक के ऊपर होगा। ठीक है, तो मिस्टेक क्या होता है इसको समझते हैं। जैसे आपने मिस्टेक किया, मान लिया जाए 19 मिस्टेक कर दिया। ठीक है, अब रेलवे का जो रूल है कि 5% मिस्टेक को वो माफ़ करता है। 5% मिस्टेक का मतलब देखिए 330 वर्ड 10 मिनट में टाइप किए तो इसका 5% कितना होगा, तो 5% इसका निकालेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 16.5। ठीक है, तो 16.5 यानी 16.5 गलती को माफ़ कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ देखिए कि वह व्यक्ति 19 मिस्टेक किया है। ठीक है, यानी कितना ज़्यादा मिस्टेक किया है, तो 19 में 16.5 घटाइएगा तो कितना हो जाएगा, 2.5 हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए उसका ग्रॉस जो है 33 वर्ड पर मिनट है, लेकिन उसने गलती ज़्यादा कितना किया, तो 2.5, यानी पॉइंट के बाद 0 बैठाइए, यहाँ इसको घटा दीजिए। 2.5 गलती ज़्यादा किया है, मतलब 5% मिस्टेक करना था, लेकिन 5% मिस्टेक 16.5 है, लेकिन ये मिस्टेक 19 कर दिया है। ठीक है, तो 19 कर दिया है यानी 2.5 मिस्टेक ज़्यादा किया है। यानी देखिए, तो उसका ग्रॉस स्पीड से उसका जो मिस्टेक ज़्यादा हुआ है उसको माइनस करेंगे। 10 में 5 गया तो 5, और 2 में से 2 गया तो 0, और यहाँ पर कितना हो जाएगा 30। तो हमको स्पीड कितना चाहिए, 30 वर्ड पर मिनट, और यहाँ स्पीड कितना है 30.5, तो 30 से ज़्यादा है, इसीलिए यहाँ क्वालिफाई समझा जाएगा। ठीक है, यहाँ क्वालिफाई समझा जाएगा। लेकिन यदि वो मिस्टेक 19 के जगह पर 20 करता, ठीक है 20 करता, तो 16.5 से कितना ज़्यादा है, तो 3.5 ज़्यादा मिस्टेक करता हूँ, यानी 33 उसका ग्रॉस स्पीड आया, और 3.5 वो ज़्यादा गलती किया, जो उसका 5% है उससे 3.5 ज़्यादा गलती कर दिया, यानी कितना हो जाएगा उसका नेट स्पीड, तो 0.5 हो जाएगा। यहाँ 0.12 में से 3 गया था 9, और यहाँ 2, यानी 29.5 उसका नेट स्पीड अगर आएगा, नेट स्पीड था 29.5, और हमको नेट स्पीड चाहिए 30, तो 30 चाहिए, और यहाँ 29.5, तो क्या ये क्वालिफाई है, तो नहीं, ये डिसक्वालीफाई हो जाएगा। तो इस तरीके से हमें क्वालिफाई करने के लिए कम से कम मिस्टेक करना है, और तभी सक्सेस हो सकते हैं। ठीक है, यदि और कोई कन्फ्यूजन आपको है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप क्वेश्चन कीजिए, हम उसका रिप्लाई तुरंत देने का कोशिश करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। थैंक यू।